गैस बन रही है ये। तो बाहर पादना होता ही जाकर गैस निकाल अपनी कल बनने निकालो ना इधर का गया तो उठा लो या सब पिछवाड़ा उधर उठाओ अपना पिछवाड़ा। हेलो गाइस, तो मैं ना एक प्रैंक करने वाली हूँ पतिदेव के ऊपर और मुझे हंसी आ रही है। वैसे प्रैंक मैं करने वाली हूँ पादने वाला, तो मुझे भी अभी हंसी आ रही। तो गाइस मैं पादने वाले अजीब सा लग रहा बोलने में भी, फर्ट वाला फर्ट वाला प्रैंक करने वाली हूँ तो पतिदेव के संग। और आप प्रैंक को देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। मैं क्या करूँगी, एक और फ़ोन है जो मेरा, उसमें है ना साउंड रिकॉर्ड कर लिया है मैंने, तो उसे ऑन करूँगी और तो उन्हें ऐसा लगेगा कि मैं पाद रही हूँ। तो फिर देखते हैं उनका रिएक्शन क्या होता है। तो वीडियो में बने रहिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग मेरे वीडियो को पूरा देखना और उसे सब्सक्राइब भी करना चैनल को। और अच्छा लगे ना वीडियो तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाएगा लेकिन मुझे बहुत फ़ायदा होता है, मेरे वीडियो का इम्प्रेशन अच्छा जाता है। और अगर आप सब्सक्राइब करेंगे ना तो मुझे बहुत सपोर्ट होगा। प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। मेरे हस्बैंड तो नहीं बोलते हैं, जब भी वो प्रैंक करते हैं तो बोल नहीं पाते, तो आप लोग देख लेते हैं लेकिन सब वीडियो को तो देख लेते पर सब्सक्राइब नहीं करते। तो प्लीज़ आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। इतने मेहनत से हम लोग प्रैंक बनाते हैं, बहुत मेहनत लगती है प्रैंक वीडियो बनाने में। तो चलिए, तो मैं उस कमरे में जाके चुपचाप से ये जो मैं ट्राइपॉड ली हूँ ये चुपचाप से लगा दूँगी मैं वहाँ पे जाके। अभी मेरे पतिदेव दूसरे रूम में सो रहे हैं, तो वो अभी जग रहे थे, सोए तो नहीं होंगे, लेकिन मैं चुपचाप से लगा दूँगी, उन्हें पता नहीं चलने दूँगी और फिर मेरा प्रैंक स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं अभी यहीं पे बोल रही हूँ, वहाँ पे मैं कुछ नहीं बोलूँगी, वहाँ पे मेरा प्रैंक स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो सपोर्ट कीजिएगा आप मुझे। चलिए गाइस, देखिए तो पतिदेव अभी उस तरफ मुँह करके सो रहे हैं। मैं चुपचाप से जाके कैमरा सेट कर देती हूँ, ठीक है। चलिए मैं कैमरा सेट करके फिर आप लोग से मिलूँगी। मुझे क्या पता कौन पादर है। आवाज़ तो मुझे भी आ रही कस के, खुद ही पादर है मुझे। है नहीं पादरी। बहुत बदबू आ रही ना, लेटर करेगा ना, टट्टी करेगा, क्या है टट्टी करेगा, क्या टट्टी करिया। आगे पूरे घर में घर बंद है और एसी चल रही, पूरे घर में बदबू फैल रही, टट्टी करेगा जो फालतू की बातें नहीं करे, खुद पादर है तो दूसरे पे नाम लगा रहे।
गैस बन गई। देख तो तुम ही पाद जाओ यार, उठिया से उनको पूरा घर वो कर दो, बदबू बदबू फैल गई घर में। तो क्या हो गई, पाद दिया तो का हो गया पाद दिया तो? अरे तो गैस बन रही है ये। तो बाहर पादना होता ही जाकर गैस निकाला अपनी। जाओ जल्दी से, इधर नहीं पादा बुद्धि करो, उधर निकालो गैस, जाओ कितने निकालू? बाहर लेटरिंग में। अच्छा लेटरिंग में निकाल भी जाऊँ? अरे तो टट्टी करे आना, बताइए। नहीं लग रही टट्टी मट्टी, नहीं लग रही, वो तो गैस बन रही सो। तो उधर ही निकालिए ना गैस गट्टी बैठ मुझे के। लग रहा अभी मोमोज खा लेते वही से। तो इधर सड़ा सड़ा पाद रही है। तो सूंघ लो थोड़ा बहुत, का हो गया सूंघने। अच्छा ते पाद ही सूंगा तेरा पूरे घर में फैल लिया, बेहोश और हो जाओ साले। कहीं नहीं हो रहा है बेहोश। काय नहीं हो रहा है देख। अरे यार क्या करूं, क्या करूं? आज पता नहीं क्या इतना पाद निकल रहा। क्या करूं मतलब? ये देख की बाद में को सो गए थे, होते बार बार पार के आ जा। कितने बाहर पाद के? बार पार के आ, कितने बाहर? कमरा के बाहर। कमरा के बाहर काय को पाद के आऊं? काय काय अब तो पाद धीरे धीरे बार बार पाद आ रहा तो बाहर पाद भी जाऊं? काय तो दिख नहीं रहा, मतलब जे बंद है, ये भी तो सोचो कमरा। हाँ ये सो जब बंद कोई है। घुट कहीं मर जाए बिल्कुल। ऐसा नहीं घुट के मरे जा रहे, इतना बुरा नहीं पाद रही। खुद पाद तेरे जिते चाहे देखो मुंह उठा के पाद तेरे, तो मैं कहती कछु। अरे अरे यार ये मैं बुनी कर यार। क्या मार रहे काय मार रहे हैं? तो ऐसे पौन उठा उठा के पाद रही है। काय वो खुद फोन उठा के पाद, तब मैं कछु की तुम पौन उठा उठा ये लगी तू कर दे रही। तो जा गैस जा यार, गैस मुझे कर यार, दिमाग खराब नहीं करनी, मैं जा रहा फिर। अरे सो जा। मैं नहीं सो रहा। नहीं आज मैं पाद रही तो इतना वो हो रहा, और मैं जब रोज खुद के पाद सूंघत रहती, और जब देखो तो मैं नहीं पाद दिया सब बदबूदार। हाँ बदबूदार, खाते पीते उठते बैठते जब खुद पादते रहते तब कछु नहीं हैं? ऐसे जब बदबू चाहे मुंह उठा के हर जगह में पाद सूंघती रहती, और दिन भर पादते, मैं कुछ नहीं कहती। तो ऐसे बदबू का नहीं पादत मैं जाते हैं। पाद लेन दो का हो गई, ये एक दिन पाद लिया तो इतना बुरा लग रहा। तो ऐसी पदौड़ी बन रही बिल्कुल, पाद पाद के घर भर होता पूरा है। आज बहुत गैस बन रही है, जो कहा है आज बहुत टेढ़े कर कर के पाद रही, गैस बन रही। तो कैसे पादूं हैं? और अंदर से वो प्रेशर से घल्ला सो। भाई प्रेशर होता है, खा लो अपनी जाकर। कितने खा लूं? जा यार आगे से। जा देख का है कहाँ है, देखो मतलब उधर पाद ले। उधर पाद लो, क्या उधर उधर कहाँ पादूं? पाद लो जाके बाहर। कितने होते पाद लूं? गेट खोल कर, मैं गेट खोल रहा था, वही कूलिंग वूलिंग बदबू मरने का जाना। काय की बदबू मारने हैं? काय की बदबू मारने? का बदबू खाई दी यार, पाद की जोते रखो वो खाए तुमने मुंह में सोमा सड़े सड़ाए। सही कह रही, बहुत बहुत ऐसे पेट में ऐसे उबाल सा आ रहा मैं। आज बहुत गैस बन रही, सही कह रही। तो मुझे का उबाल रही? हाय हाय, इतनी बदबू नहीं आ रही, बदबू वैसे ही आ रही। तो मुझे का उबाल रही, उबाल आ मुझे रहा। लग रहा खुद के अंदर ही बदबू भरी है, ये तो भरी बदबू है ही आ अंदर। रही है। जरूरी है कि बदबूदार पाद रही? मैं ऐसे कौन ठुसकारी है तो कस कस के पाद रही, जो ठुसकारी घालते धीरे धीरे। उनमें यार हाँ। इनमें नहीं आ रही का। मैं पाद में नहीं आ रही बदबू। ये जबरदस्ती की नाक बंद ना करो। देख तो इंसान, मैंने देखा है कि पाद का नाम सुनते ही नाक चाहे बदबू ना आए वहाँ में, वो पाद का नाम सुनते ही बस दिखाने लगते कि बदबू आ रही, बदबू आ रही। आ रही सो बंद कर। अरे बार ले यार, का दिमाग खराब कर रही रात। सोने दो का सोने दो? का सोने दो, सोने का होता नहीं तो सोन दो ना। का सोने दो? दिमाग खराब कर रही मेरा। जाओ बाहर करके आओ अरे तो मैं यार। कस कस के पाद रही। तो कस के धीरे मुझे नहीं पता। मध्यम सेड़ी धूम धड़ाका दिखती है सेरी पुर, देख तो फुसकारी महा तैयारी।
तो फुसकारी नहीं घालने चाहिए। भुसकारी अबे मैं तो भुसकारी कर दे मां मैं तो कस के धूम धड़ाका वाला पा दे अब मैं कर दूं भुसकारी भुसकारी नहीं कर धूम धड़ाका चलो कहाँ है चला रहे कस कस के लग नहीं रही का तो लग रही तो उधर पा दो ना लग रही बढ़िया है लगती है जबरदस्ती हाथ चला रहे फालतू का उधर पा दो यार जबरदस्ती वाली बात नहीं है तो सो जा शांति से मेरी मर्जी मैं तो कहीं भी पा दूंगी मेरा घर है मैं खूब पा दे सकती जो कौन सा ड्रामा है कि पा दे बाहर जाओ सिर में दर्द हो रहा मेरे तो पादने से सिर में दर्द होने लगा और का ड्रामा बाजा दे ड्रामा तुम ये कौन सी बात है कि घर में पा ही नहीं सकते तो उधर उधर कर लो ना बादने तो उधर कर लो ना बिचवाड़ा उधर करके पाद ना है जरूरी है मुंह पे ही पा दो बिल्कुल हैं मुंह पे ही पा दो उधर करो काय हमें तो यहीं करके पादने वो देख रहे कि कहाँ पे करके पाद रहे कहाँ पे करके नहीं पाद रहे गाली दे कर जान नहीं तो झूठ बोल रहे कि बदबू आ रही बदबू आ रही मेरे पाद में से कभी बदबू नहीं आती ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ बातें जहरीला या तो वो फैक्ट्री खोल ले का को सेंट बने ना ते पर रूम फ्रेशनर बना ले तो ले बोतल भर ले रोज खड़ा अगर तो का हो गई अगर हम पाद रहेंगे और पहली बात तो अब गैस बन रही है तो गैस निकाल के कौन पड़ोसी के घर जे हैं बोले यार रूम फ्रेशनर बनाने एक वो बोतल भर ले वो सब सप्लाई करें भैया जहाँ से अच्छी खुशबू नहीं मिलेगी बन रही है बहुत गैस बन रही का करूँ अच्छे पता नहीं कहाँ से ले आए कौन से मोमोस लेके आ गए वो इतनी गैस बना रहा मैं तो रोज खाती रोज तो नहीं खाती लेकिन जितने बार भी खाए होंगे लेकिन कभी ऐसी गैस नहीं बनी हुई पता नहीं कैसे मोमोस वैसे ही कह रही ऐसे पेट में ऐसी चक्रवती सी घूम रही गैस की और वैसे सर्विस निकल जा रही चक्रवती घूम रही सो चक्रवती इधर निकल रही हो तो कहाँ जाऊँ निकाले हुए वो कमरा में सो जा जाओ काय को सो जाऊँ यहीं सोऊंगी मैं वो सो जा ना दूसरे को क्या डिस्टर्ब कर रही खुद नींद नहीं आ रही तो जब खुद नींद नहीं आ रही तो डिस्टर्ब कर रही फालतू की ये सब मुंह बना के सड़ा सा बना के बैठ गए तो क्या करूँ सड़ा का सा मुंह बना सड़ा सा मुंह बना के बैठ गए मुंह का मेरे पूरा सड़ रहा नाक आँख सब मैंने देख ली लेकिन औकात के मतलब एक दिन मतलब पाल सूंघ लो औकात तो नहीं तो दूसरों को खूब सूंघाते रहोगे रोज मैं सूंघती तो एक दिन मैंने सूंघा दिए तो देख लो कितनी मिर्ची लग गई ऊपर से नीचे तक जे अच्छा ड्रामा देख लो हैं इनका पाद सूंघते रहो जे बड़े वहाँ के बहुत बड़े हीरो हैं ना इनके पाद सूंघते रहो इन्हें तो हीरो बना के भगवान ने पैदा करा सो इनके पाद सूंघते रहो हीरोइन को कपाल सूंघा जा हीरोइन को और हम ऐसे ही हैं हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है तो हमारा पाद कोई नहीं सूंघ सकता नहीं तो हीरोइन को पाद सूंघा जाता है हीरो को पाद सूंघा जाता हीरो को पाद मैंने तो नहीं सुनी कोई के मुझ से हीरो को पाद नहीं तो कहीं अपने आप को बहुत बड़ा वो समझ रहे होगे ना तो सोचते कि मैं तो सूंघा सकता है इसको पाद लेकिन इसका नहीं अबे ऐसा नहीं बार एक बार तो खुद पाद देते तब नहीं सोचते कि इस पे क्या गुजरती होगी मैं जब देखो पादता रहता एक बार पाद लो एक बार पाद लो दो बार पाद लो का कि एक बार दो बार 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 गैस बन रही हो जाता किसी के भी संग हो सकता है ऐसा कोई के संग हो जाता जो पद वाले रहते उन्हें कई संग होते हैं तो पद नहीं बन रही बिल्कुल दे पाद तो पाद लेने दो ऐसे कोई पाद रोका नहीं जाता किसी पता बहुत से लोग तो पादने के लिए दवाइयाँ खाते उनका पाद ही नहीं निकलता ऐसा नहीं कहा तो कोई भी लगा खाते हैं हाँ खूब खाते दवाइयाँ खा के तब जाके उनकी गैस निकलती है यहाँ देख लो तो बिना दवाई खाए बढ़िया निकाल लो देने खा लो ना इधर का गया तो उठा लो या पिछवाड़ा उधर उठाओ अपना पिछवाड़ा है जरूरी कोई कि ना कहीं में बिल्कुल घुसेड़ दो भैया नहीं बिल्कुल ना कहीं में सटिक जाना और कवाल एहसास तो हो खुद को कि मैं पादता तो कैसा लगता होगा मुझे नहीं चाहिए एहसास मैं फील कराना चाहती मुझे नहीं चाहिए फीलिंग महसूस करो कि हेमा पे का गुजरती जब मैं पादता रहता और दूसरों पे का गुजरती होगी मुझे लग रहा और भी ड्यूटी जाते हुए वहाँ पे भी लगे रहते पुर कर वे पाद भड़ाम भुड़ूम तो बेचारे वे दोस्तन को परेशान नींद आ रही मुझे यात्रियों को परेशान करते हो गए ड्यूटी पे सोने भी नहीं दे नींद आ रही थी क्या बंद कर नींद आ रही तो सो जाना कौन ने कहे कि मेरे पाद सूंघ वे लाने बैठे रहे हैं सो गए थे पाद सूंघ वे लाने उठ गए पाद सूंघे थे जोर से तो वो कर रही कर लेंगे नहीं कर लेंगे जो उधर जाके पाद लो आराम से गट्टा पाद के यहाँ गैस पूरी पास करके यहाँ
और आराम से बैठो अपने। यही करने मुझे तो गैस पास। बस सिर बनना रहा यार, पूरे चढ़ में मूड। हाँ चढ़ जान दो, बड़ा मूड चढ़ेगा, बड़ा मूड चढ़ने लगो। आवाज ही से चढ़ गो, मुझे तो कहीं बार बदबू नहीं आ रही रत्ती भर भी। यहाँ आदमी की आवाज ही से और वो सही मूड चढ़े। इंसान को तो नाक में अगर पाद का नाम सुन लिया या थोड़ा सा इंसान नहीं, यहाँ पाद की बदबू कोई नहीं आते। आओ वो निकाल दी तो ऐसे उल्टियाँ करते घूमेंगे, बाहर भागेंगे कि पाद दिया। पाद नहीं है जैसे कोई ने बम मार दिया हो, विस्फोट कर दिया हो। बम्बई मार रही थे, ऐसा नहीं पाती। चली जाए यार, क्या दिमाग खराब कर रही है भाई। क्या फायदा, लड़ाई हो जाएगी भाई 2 दिन फिर। हाँ मैं टाइम से फ्रेश होने जाती मैं। अरे टाइम से मैं नहीं कह रहा, टाइम से हो चाहिए। मैं इतने गंदे गंदे पाद नहीं, वो तो आज मैंने पता नहीं कैसे कौन सी दुकान से मोमोज लेके आ गए, उसकी वजह से मेरे पेट कह रही जाना कौन सी खुशी में पाद रही, बता दो ये कौन सी खुशी नहीं कह रही मैं, पता नहीं कौन सी दुकान से ले आए मोमोज ऐसे। मोमोज तो सही है, मतलब कोई पाद गड़बड़ा रहा है बस। कितना नहीं पाद गड़बड़ा रहा हूँ, और पाद ही गड़बड़ा रहा। बस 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 भैया, उधर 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 उठा। उधर उठा, इधर नहीं उठा। पाद ले दो। ओ भैया आदमी को देख, ड्रामाबाज आदमी। लेकिन मैंने आज सच्चाई देख ली के देख। तकिया भी छुटाड़ी वाने तुम पाद रहे थे। बढ़िया है। कितनी नौटंकी देख, तो नौटंकी तो देखो इस आदमी की, नौटंकी तो देखो। क्या नौटंकी देखो? नौटंकी दे देखो इस भोले वाले चेहरा के पीछे कितनी नौटंकी छोड़ी है। ओ श्रेया जग गया। सुलाओ सुलाओ सुलाओ। सुनो, प्रैंक कर रही थी मैं, वो कोई पाद माद नहीं आ रहा, सो जाओ। कहे कि भैया प्रैंक के चक्कर में मुड़ी मुड़ा ना उड़ जाए रात में, तो अच्छा प्रैंक और हो जाए। काय को प्रैंक? पादवी को। पादवी को कोई प्रैंक होता है? और का पादवी को मैं सही में नहीं पाद रही। आवाज तो आ रही, आवाज आ रही, नहीं पाद रही मैं। दिमाग खराब नहीं कर रही सुमन में ये ना सोचना कि कितनी पादत है। दिमाग खराब कर रही है। काय की दिमाग खराब कर रही? नहीं पाद रही थी मैं, प्रैंक कर रही थी। दो बदबू आ रही है। अरे मैं इसमें कितना बनेला आदमी है देख तो। काय खा कसम के सही में बदबू आ रही। खाओ कसम। तो वो ये बेसो बोल लगा तो देखो इधर कैमरा लगा, देखो मैंने चुपचाप। ऐसा वो नहीं होता भैम। गाइस तो जो झूठ बोल रहे हैं, खा जाओ कसम, नहीं तो सब सोचेंगे सही में पदेड़ू है। नहीं वो बदबू आ रही, वो वैसा नहीं हो जाता, भैम हो जाता। हाँ तो बेहम ही है। बदबू आ रही मुझे, मैं नहीं पता, मैं सुन पाद नहीं बस। कितना बन रहा है जी? लो सब सोचेंगे सच में पाद रही थी इतना, मैं इतना पादूंगी मैं। मुझे क्या पता, आवाज आ रही पट पट। तो वो तो देखो, वो तो मैंने वो उसमें वो जी इससे ब्लूटूथ से वो कर दे रही थी बार बार चालू। इसमें मैंने आवाज देखो, सुनो आई। वही मैं कहा था, जितना पाद रहेंगे उतना बात पूरी नहीं कर रही मैं लेकिन और मज़ा चखाती, लेकिन मैं कहा है श्रेयांश लोग उठ ना जाए इसलिए। ठीक है चलिए गाइस, तो मेरा प्रैंक आपको जैसा भी लगा हो, अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लीजिए, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते और हम लोग इतने मेहनत से प्रैंक वीडियो बनाते। प्लीज़ मेहनत का फल दीजिए आप लोग और सब सपोर्ट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए अगर आप देखते हैं चैनल वीडियो। तो चलिए गाइस, अब मिलते हैं एक अच्छे से प्रैंक के साथ। तो अभी ये वाला प्रैंक यहीं पे ख़त्म करते हैं।